सही रहा। सो वी आर डिस्कसिंग अबाउट द पहला सर एप्लीकेशन एंड वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड द फर्स्ट मेथड ऑफ रिकॉर्डिंग ऑफ डेप्रिसिएशन वेयर डेप्रिसिएशन इज रिकॉर्डेड टू द एसेट अकाउंट। ओके, ऑल ऑफ यू आर कंफर्टेबल विद दिस फर्स्ट मेथड? कैन यू ऑल ऑफ यू सॉल्व द क्वेश्चंस फ्रॉम दिस फर्स्ट मेथड? सारे लोग को आने लगेंगे क्वेश्चन यस फर्स्ट मेथड सर, यस से? सर, राइट इन द चैट बॉक्स यू आर नॉट ऑडिबल टू मी। पता नहीं कुछ प्रॉब्लम है, मैं ठीक कराऊंगा। इसकी आवाज नहीं आ रही है मेरे पास। थोड़ा चैट बॉक्स में लिखिए इफ यू आर कंफर्टेबल। सबको आने लगा है फर्स्ट मेथड जो हमने समझा था वो। ओके, सो ऑल ऑफ यू आर एबल टू फाइंड आउट प्रॉफिट और लॉस ऑन सेल ऑफ असेट? ओके ओके, गुड, वेरी गुड। नाउ let me first explain you the format of this assessment. Syllabus we have already discussed for your class, you know, accountancy and BS, both the syllabus we have discussed. Okay, so in account main studies we will have chapter that is emerging modes of business, then social responsibility of business and business finance. Am I right? We will have these three chapters in BS. Okay, so now your syllabus breakup, sorry, division. I will use two tools for assessment. You can note it. That will be sent to your WhatsApp number also by the office. But before that, I am telling you, so you can note and start preparing accordingly. So you note it. There will be a Google form, Sairam, consisting of 20 questions of 1 mark each. Okay, Sairam, so have you noted it? Google yes, form, sir. 20 questions, 1 mark each. You know, time will be given 30 minutes. 30 minutes ka time milega aapko. 20 questions honge usme. Okay, now second will be the presentation. Presentation means I will assign a topic to you for each one of you, you know, and you have to give presentation on that topic. If possible, you can make PPT. If not possible, PPT not possible because of whatever you are using, laptop or computer or mobile phone, then you can orally explain that topic. So this will be of 7 marks, you know, content of 3 marks, and clarity of concept and explanation will be of 4 marks. Total will be 7 marks this presentation, and there will be viva topic. Kab tak milega batata hu abhi aapko. There will be viva for 13 marks. This will be on the topic which is assigned to you plus whole syllabus which is coming in the examination. तो बाइबा उसका ही नहीं होगा जो टॉपिक आपको मिलेगा, उस पर भी होगा प्लस जो बाकी सिलेबस है उसका भी होगा. तो टोटल 13 मार्क्स का होगा. 13 क्वेश्चन तो मान के चलो आप, एटलीस्ट 13 क्वेश्चन विल बी आस्क्ड टू ईच ऑफ यू. ठीक है, तो टॉपिक क्या मिलेगा वो तो बता दूंगा, बट आपको एक चीज समझ में आ रही है कि गूगल फॉर्म जो आएगा वो पूरे सिलेबस से आएगा, वाइबा आपका पूरा सिलेबस से होगा. सो यू टू स्टडी द होल सिलेबस. इज इट क्लियर? यस सर. सायराम, टॉपिक की मैं लिस्ट बनाऊंगा. आपकी क्लास में 25 स्टूडेंट है, 25 टॉपिक्स आई विल राइट, और फिर मैं ड्रॉ पर्ची डाल दू, पर्ची 25 पर्चियां बनाऊंगा, वो उठाता जाऊंगा, तो उसमें से जिसको जो टॉपिक मिलेगा वो दे देंगे. आई विल give it by draw, not by according to my choice. तो जिसको किस्मत में जो होगा टॉपिक मिल जाएगा. So first let me list out 25 topics. Within a day or two I will do this and I will allot the topics to you. Okay.
So this topic I will allot on the basis of slips. So I will make 25 slips, and I will write the name of the topic. So suppose first I have to choose for Aditi Soni. So I will pick up one slip. So whatever number will come, that topic will be assigned to Aditi Soni. Is it clear? Is it all right or not? Sairam. ठीक है, तो इसमें ही नहीं रहेगा कि मुझे आसान टॉपिक दिया उसको डिफिकल्ट दिया. दिस विल बी योर लक. आई विल मेक 25 स्लिप्स एंड व्हाटएवर टॉपिक कम्स फॉर योर दैट विल बी असाइन टू यू. ओके, सो दैट डे वी विल असाइन द टॉपिक, बट यू हैव टू नहीं, टॉपिक किसी का रिपीट नहीं होगा. आई विल फाइंड आउट 25 टॉपिक्स, सेपरेट टॉपिक फॉर ईच वन. सो देयर विल बी नो सेम टॉपिक फॉर एनी टू स्टूडेंट्स. Okay. Okay. So first you start preparing syllabus. So in accountancy we discuss that we will ask subsidiary books, cash book, bank reconciliation statement, trial balance, and depreciation. This is the syllabus for accountancy that we already discussed. I will write it on the WhatsApp group also. अभी टेस्ट का डेट तो चालू हो गया है. आपको जो सर्कुलर गया उसमें लिखा है इन द मंथ ऑफ नवंबर. तो आप पहले एक सब्जेक्ट का बता दो. एक दिन में तो हम गूगल फॉर्म करेंगे, है ना. एक दिन में दोनों टेस्ट नहीं होंगे हमारे. तो मंडे वी विल हैव गूगल फॉर्म एंड अदर डे वी कैन हैव दिस असेसमेंट टेस्ट. ओके, गूगल फॉर्म एंड असेसमेंट टेस्ट. सो गूगल फॉर्म इज 30 मिनट्स. एटलीस्ट वन क्लास विल बी नीडेड फॉर गूगल फॉर्म एंड देन 2-3 क्लासेस विल बी नीडेड फॉर दिस assessment of one subject. So suppose today is the 2nd of November. So I think we should complete one before Deepavali and one after Deepavali. So which subject would you like to go first, accountancy or business studies? Accordingly I will schedule. No, according to your comfort, your preparation, we will do this assessment. So which subject you want first? Okay. Okay. So mixed reaction, but I think more are for business studies. So can we have first business studies? You can fix the date also for business studies. Sairam. So today is 2nd. 9th, प्रखर 9th को ठीक है. 9th को कौन सा डेट है बताओ. 9th को विच इज द डे ऑन 9th. 9th का डे कौन सा है? सर मंडे. मंडे 9th को, ठीक है. ओके. तो हमारा दिवाली ब्रेक चालू हो रहा है 12th से शायद आपका ना. आपका दिवाली ब्रेक कब से दिया है? दिवाली ब्रेक दिया आपको 12th से. 9, 10, 11, ठीक है. तो हम कर सकते हैं 9th को. तो 9 को हम लोग गूगल फॉर्म कर लेंगे. और 9 को अगर टाइम बचता तो कुछ बच्चों का वो प्रेजेंटेशन हो जाएगा. और 10 और 11 में हम कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है. तो हो सकता है 9, 10, 11 में और कंप्लीट हो जाएगा. कैन बी फिक्स द डेट्स? आई कैन पुट ऑन द व्हाट्सएप ग्रुप. सही राम, ठीक है. बिकॉज अदर टीचर्स ऑल्सो दे विल बी प्लानिंग. सो कैन आई राइट असेसमेंट फॉर. वैसे हर एक टीचर अपनी अपनी क्लास में करेगा तो कोई दिक्कत नहीं, बट आपका लोड नहीं बढ़े इसलिए कोशिश करेंगे कि क्रैश नहीं हो, दो तीन सब्जेक्ट एक साथ नहीं हो जाए. तो हम लोग थोड़ा कोशिश करेंगे कि वो आपका, मैं एक मिनट लिख लेता हूँ पेन पर तो मैं डाल दूंगा, तो बाकी लोग को इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी. ओके. तो 9th टू 12th ऑफ नवम्बर बी एस असेसमेंट, ठीक है. अब अकाउंट्स का भी बता दिए तो आपका कंप्लीट हो जाएगा, तो मैं डाल दूंगा उसका. अकाउंट्स को कब रखें हम लोग? सही राम, आफ्टर दिवाली. दिवाली ब्रेक इज अप टू 16. ओके, तो 16 के बाद क्या चाहते हैं हम लोग? 17, 18, 19, 18 से, ठीक है. 18 ठीक है. 17 को मंडे है, 18 को ट्यूसडे है. 19 पूर्वी, 19 से हम 18, अदिति 19, और कोई, वर्षा भी 19, मुस्कान भी 19, ठीक है. 19 को रखते हैं बीएस का. 19 को हमारा हो जाएगा गूगल फॉर्म और
इसमें भी वही 19, 20, 21, ठीक है, 2 दिन हो जाएगा हमारा, बचेगा तो अगले पीरियड में कर लेंगे हम अपना, हम इसमें डालेंगे 3 ही दिन। वैसे एक बच्चे को कितना टाइम लगेगा लगभग? वैसे हम 5 मिनट, नहीं 5 मिनट से ज्यादा लगेंगे, तो एक दिन में तो कितने लोग का प्रेजेंटेशन होगा? 40 मिनट की क्लास है तो कम से कम 8 मिनट तो चाहिए आपको, 8 मिनट 40, 5 दिन लगेंगे आपको प्रेजेंटेशन के लिए। चलो देखते हैं कितना है। तो 19 to 21, 9, 22 कर देता हूँ उसको, 19 to 22, 19, 20, 21, 22, ठीक है, अकाउंट्स का हो जाएगा हमारा। और 12 को दिवाली ब्रेक चालू हो जाएगा, तो उसको तो हमको 12 तक खत्म करना पड़ेगा, 9 से 12, क्योंकि दिवाली ब्रेक की बात के लिए रखेंगे इसको। अकाउंटेंसी में भी वही है सेम प्रोसेस, 20 मार्क्स का गूगल फॉर्म है, 20 क्वेश्चन है उसमें आपके, 7 मार्क्स का प्रेजेंटेशन, उसमें मैं कोई टॉपिक दे सकता हूँ, उससे एंट्रीज पूछ सकता हूँ, आपसे प्रॉब्लम पूछ सकता हूँ आपको सॉल्व करनी होगी उस समय, ठीक है, या किसी टॉपिक पर प्रेजेंटेशन देना है, एंट्री समझानी है, जो आपका सिलेबस है उसी में से दूंगा टॉपिक आपको। और फिर 13 मार्क्स के बारे में क्वेश्चन है, ठीक है, ओके, एनी डाउट एनीवन? सो क्या क्लियर किया हम लोगों ने? देखो 20 मार्क्स का गूगल फॉर्म, 20 क्वेश्चन आएंगे आपके, होल सिलेबस से आएंगे, पूरा सिलेबस जो हमने डिसाइड किया उसी से आएंगे, ठीक। सिलेबस सब बच्चों को क्लियर है ना? सिलेबस इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू? ठीक है, ओके। सो नाउ गूगल फॉर्म सारे सब्जेक्ट से होगा, जो सिलेबस है आपका उससे, आपका वाइवा और जो ओरल टेस्ट होगा वो भी पूरे सिलेबस से होगा, ओनली प्रेजेंटेशन विल बी ऑन ए स्पेसिफिक टॉपिक दैट आई विल गिव टू यू। सिलेबस प्रकार बता दिया हम लोगों ने, आप दोबारा डाल देता हूँ, आप लिख लीजिए प्रकार क्या क्या बताया है। देखो कोई लिखो अकाउंट्स का, लिखो चैट बॉक्स में, लिखो अकाउंट्स का, किस किस को बताया, एनी वन कैन राइट इन चैट बॉक्स। देखो मैं इस पर लिखता हूँ, अगर ये दिखेगा, डेप्रिसिएशन, BRS, कैश बुक, ओके, सब्सिडरी बुक्स भी है, ठीक है, ट्रायल बैलेंस है, ठीक है, प्रकार समझ में आ गया। स्टार्ट से चालू करते हैं, पिछला सिलेबस आया था लेजर तक आया था, लेजर के बाद जो चैप्टर पढ़ा वो सब्सिडरी बुक्स था, सब्सिडरी बुक्स के बाद हमने पढ़ा था कैश बुक, कैश बुक के बाद पढ़ा था बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट, बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट के बाद पढ़ा आपका क्या है, ट्रायल बैलेंस, एंड ट्रायल बैलेंस के बाद डेप्रिसिएशन। सो दिस इज द सिलेबस, मैं भी लिख लेता हूँ इसमें, दोबारा बोल रहा हूँ सुन लीजिए दोबारा से। सबसे पहले सब्सिडरी बुक्स, दूसरा है कैश बुक, तीसरा है आपका BRS, बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट, चौथा है ट्रायल बैलेंस, एंड पांचवा है डेप्रिसिएशन। डिस्क्रिप्ट तो आएगा नहीं आपका, तो सारे के सारे शॉर्ट आंसर ही है आपके, MCQ आएगा गूगल फॉर्म में, और ओरल टेस्ट में आपके पास चॉइस नहीं होगी, आपको आंसर करना है, ठीक है, ओके। नाउ इन अकाउंट BS आल्सो वी हैव डिस्कस्ड, पहला चैप्टर है हमारा दैट इज इमर्जिंग मोड्स ऑफ बिजनेस, दूसरा चैप्टर है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड पॉल्यूशन कंट्रोल, क्योंकि एथिक्स तो है नहीं हमारे पास उसमें, और तीसरा है सोर्सेस ऑफ बिजनेस फाइनेंस। इट क्लियर? सही राम, एनी डाउट नाउ टू एनी वन? किसी को डाउट नहीं है, आज नंबर भी ठीक है, 20 नहीं 19 स्टूडेंट्स आर प्रेजेंट, सो इफ समबडी इज एब्सेंट एंड आस्क टू यू, अदरवाइज आई विल आल्सो पुट ऑन योर व्हाट्सएप ग्रुप, डेट भी डाल दूंगा आपका, और आपका वो भी डाल दूंगा सिलेबस, तो इससे आपको कम्युनिकेट करने में और बाकी लोग को कोऑर्डिनेट करने में आसानी हो जाएगी, ठीक है, जस्ट आफ्टर दिस पीरियड आई विल पुट इट ऑन व्हाट्सएप ग्रुप, ओके। सो दिस इज अबाउट योर असेसमेंट, so this will be completed in this way, okay, so now let us start with the topic, so far as syllabus is concerned in accountancy I have already discussed, we are left with one small chapter that is of the small business, aur chhota chapter hai, ek hi bada chapter bacha hai hamare paas, internal trade hai,
और उसके बाद एक्सटर्नल ट्रेड का तो काफी सिलेबस हटा दिया है इस बार, तो वो छोटा ही चैप्टर हो गया है। सो ऑलमोस्ट 10 to 15 क्लासेस विल बी नीडेड। 15 क्लास मान लो, 15 क्लास में हमारा बीएस का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, अकाउंटेंसी में अभी हम डेप्रिसिएशन पे चल रहे हैं, उसका बिल्स ऑफ एक्सचेंज है, फिर रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स है, बिल्स ऑफ एक्सचेंज में भी कुछ सिलेबस हटाया है, तो रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स है, उसके बाद तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है और कंप्यूटर्स है। तो आपका सिलेबस ठीक चल रहा है, आपके सिलेबस की कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम लोग मैक्सिमम, अभी नवंबर है आपका, मैक्सिमम मैक्सिमम मान ले तो दिसंबर एंड तक या जनवरी फर्स्ट वीक तक आपका सिलेबस खत्म हो जाएगा, है ना। ये सिलेबस विल बी ओवर दिसंबर एंड और जनवरी फर्स्ट वीक, और 15 जनवरी मान लीजिए, 15 जनवरी तक आपका सिलेबस कंप्लीट। बीएस का तो और भी पहले हो जाएगा और अकाउंट्स का भी हमारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। देन वी विल स्टार्ट रिवीजन, डाउट क्लियरिंग, वो सब हो जाएगा। और अगर भगवान की कृपा रही, स्कूल खुले उस समय, तो फिर आप ऑफलाइन में पढ़ेंगे यहाँ पर, तो उसको जो भी टॉपिक आपके डाउट होंगे क्लियर कर पाएंगे। ठीक है, so we pray to Swami that let us make favorable conditions so we can come in the school and can study. okay, हम लोग तो आ गए स्कूल में, बस आप लोग नहीं आए, बट स्कूल जो होता है बच्चों से होता है, टीचर से नहीं होता, तो आप लोग के बिना स्कूल स्कूल नहीं है, it is because of the students. okay, so let me share the screen so we can start the new topic. आपको किसी भी बच्चे को किसी भी मेरे दोनों सब्जेक्ट में से कोई भी डाउट है तो आप डोंट फील शाय, डोंट हेजिटेट, यू कैन आस्क इन द क्लास, यू कैन सेंड मी ऑन द व्हाट्सएप, आई विल ट्राई माई बेस्ट टू सॉल्व योर प्रॉब्लम्स। अच्छा, अभी तक का मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ, जिन लोगों ने मुझे डाउट भेजे हैं, शायद ही कोई बच्चा ऐसा हो जिसका मैंने डाउट क्लियर का उसका रिप्लाई नहीं भेजा है, कोई ऐसा बच्चा है जिसका मैंने रिप्लाई नहीं किया, जो भी मुझे भेजे हैं शायद मैंने या तो क्लास में बताया उनका जो डाउट था क्लियर किया है, या उसको व्हाट्सएप पर रिप्लाई करके भेजा है ना। सो दिस इज माई एक्सपीरियंस, यू कैन हैव। जिन लोगों ने भेजे, जिन्होंने नहीं भेजा उसके लिए मैं कुछ नहीं कर सकता। जिन्होंने डाउट भेजे अपने, मैंने ट्राई किया कि उनको या तो क्लास में समझा दूँ, क्योंकि अगर वो क्लास के लायक डाउट था कि सबके लिए फायदेमंद है तो क्लास में समझाया उसको, और पर्सनल इंडिविजुअली अगर उसमें काम होगा तो मैं इंडिविजुअली उसको रिप्लाई किया है। दैट आई विल कीप ऑन डूइंग इन फ्यूचर ऑल्सो। तो आपको अगर कोई भी डाउट है तो यू कैन आस्क इन द क्लास और यू कैन सेंड मी ऑन व्हाट्सएप। क्लास में पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग टॉपिक खत्म करके उसको पहले आपका डाउट डिस्कस कर सकते हैं, देन वी विल गो टू द नेक्स्ट टॉपिक, दैट कैन बी डन। ओके, सो आई एम प्रेजेंटिंग द स्क्रीन। अच्छा, इस पर कोई, मैं सोचा कुछ गड़बड़ है, इस पर कैनवास नहीं आ रहा है, क्योंकि उसको इंस्टॉल करना पड़ेगा, कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि मैं आज जो कंप्यूटर मिला है वो नया मिला है मुझे, जिस रूम में बैठता था वो रूम चेंज हो गया है, तो इसको मैंने इस पर इंस्टॉल नहीं किया, तो ये दिखा नहीं रहा है इस पर कैनवास। तो लेट मी यूज दैट टाटा क्लासेज बोर्ड, उसको अपन यूज करते हैं, देखते हैं उसको ये अलाउ करेगा क्या। लेट मी कम बैक टू द मीट। ओके, एंड लेट मी ओपन टाटा क्लासेज। ओके,
Now I'm sharing the screen, so I can do with the Tata Classes board. Share. Okay, we need whiteboard. इसके काम करता है कि देखते हैं. कर रहा है, ठीक है, ओके. सो व्हाट वी आर ट्राइंग टू वी विल यूज वी विल राइट व्हाट इज द मेथड ऑफ रिकॉर्डिंग द एप्रिसिएशन मेथड्स ऑफ रिकॉर्डिंग द एप्रिसिएशन. फर्स्ट मेथड वॉज depreciation is charged or recorded to asset account. So we have seen हमने जो asset account बनाया machinery account बनाया उसी में credit side में हमने depreciation लिखा. So value of asset as well as amount of depreciation recorded in the same account. So what happened because of this? The value of asset kept on reducing. Asset ki value har saal kam hoti gayi. But sometimes companies don't want to show the asset at a reduced value. They want to show the asset from the same value, na, for the whole life. So in that condition, they do not charge depreciation to the asset account, but they charge depreciation to a separate account called accumulated depreciation account or provision for depreciation account. So second method is depreciation is charged to a separate account called provision for depreciation account or accumulated depreciation account. Provision for depreciation account or accumulated depreciation account. So first method we have already discussed, we have solved the problems. Now we will discuss the second method. So let us first note down what entries are passed in case of the second method where depreciation is charged to a separate account called provision for depreciation account. Okay, so let us write accounting treatment for depreciation in this method. Okay, number one, for purchase of asset, for purchase of asset, this entry is same in both the methods, previous method and this method. No, so this entry will be asset account debit, whatever is the name, machine, furniture, building, to cash account or bank account or creditors account with the cost of the asset. ठीक है, so this entry will be passed. If it is paid in cash, then cash account. If paid by check, then bank account. And if purchased on credit, then creditors account. Is this clear, Sairam? Number B. Yes, sir. Okay. For providing or charging depreciation, this first entry is passed at the time of purchase of asset. हम पहले ही बात कर चुके हैं. पहली वाली एंट्री कब करते हैं? जब हम असेट परचेज करेंगे तो. अदरवाइज नहीं परचेज किया तो नहीं हुई. सेकेंड एंट्री रेगुलर एंट्री है. दिस इज डन एट द एंड ऑफ द एवरी ईयर. वी चार्ज डेप्रिसिएशन एवरी ईयर. So this entry will be done every year at the end of the year. Okay.
सो व्हाट विल एंट्री, अभी आपने की थी डेप्रिसिएशन अकाउंट डेबिट, अभी भी होगा डेप्रिसिएशन अकाउंट डेबिट, नो चेंज इन दिस, बट उसमें लिखा था हमने टू असेट अकाउंट, अब क्योंकि उसमें डेप्रिसिएशन बहुत चार्ज टू असेट अकाउंट, यहाँ पर किसमें चार्ज कर रहे हैं हम लोग, डेप्रिसिएशन इज चार्ज टू प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट, तो यहाँ पर असेट अकाउंट नहीं लिखेंगे, उसके क्या लिखेंगे, टू प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट, प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट और एक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट, प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट और एक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट, इट इज क्लियर साई राम? इन प्लेस ऑफ असेट अकाउंट नाउ वी विल राइट प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट और एक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट, फॉर ट्रांसफरिंग डेप्रिसिएशन to profit and loss account, entry will be same, profit and loss account debit to depreciation account, ठीक है, इतना क्लियर है क्या सबको? सही राम? यस सर, मैं समझ ना तो सुन सकता आपकी आवाज और आप जो लिख रहे होंगे मुझे दिखाई नहीं दे रहा है, तो मैं एक मिनट बुलाता हूँ, सुन सकते हो क्या हुआ, ऐसा प्रॉब्लम क्या नहीं इसमें बजा रही है, हाँ थोड़े 72 नंबर में आ रहा हूँ मैं, तो बच्चों की आवाज नहीं आ रही है मुझे इधर, ठीक है ओके, सो दीज आर द एंट्रीज अंटिल वी डू नॉट सेल द असेट, जब असेट नहीं बेचेंगे तो पहले एंट्री करेंगे परचेज के लिए एट द टाइम ऑफ परचेज ऑफ असेट, सेकंड एंट्री वी विल पास एट द एंड ऑफ एवरी अकाउंटिंग ईयर फॉर चार्जिंग डेप्रिसिएशन, दैट इज डेप्रिसिएशन अकाउंट डेबिट टू प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट और एक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट, दोनों में से कुछ भी लिख सकते हैं, इसमें बच्चों की आवाज नहीं आ रही मुझे, सही राम अभी आवाज आई क्या आपके लिए जा रही है? अच्छा मेरी तो जा रही है, उनकी नहीं आ रही, संभव बोलो जरा, सही राम बोलो, संभव सही राम सर, सही राम सर, सही राम सर, नहीं आ रही, उसमें लगा था ना उसको, लगा के चेंज कर, मेरी आवाज आ रही है क्या? यस सर, यस सर आ रही है,
सैरम सर, सैरम सर, सर आपके, सर आपकी आवाज बहुत कम आ रही है। अभी ओके ओके सुधीर, थ्री एंट्री सर क्लियर? यस सर, यस सर, यस सर। नाउ कम टू द नेक्स्ट स्टेप ऑफ दिस मेथड, दैट इज एट द टाइम ऑफ सेल ऑफ द असेट्स, है ना। जगह बची नहीं, नेक्स्ट करना पड़ेगा, प्लस मुझे प्लस करता हूँ। सर हाँ जी, सर एक सेकंड वो वाली स्लाइड में जा सकते हैं आप? हाँ जी बोलिए। सर पिछली वाली स्लाइड में जा सकते हैं? पिछली वाली स्लाइड में, अच्छा ठीक है, देखता हूँ आ जाएगा बस। तुम ये है, हाँ बोलो। सर थोड़ा सा नीचे करिए, मैंने लास्ट का लिखा नहीं। लास्ट में है फॉर ट्रांसफरिंग डेप्रिसिएशन टू प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, एंट्री लिखो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट डेबिट टू डेप्रिसिएशन अकाउंट। तो अगर आपको समझ में आ रहा है, फर्स्ट एंड थर्ड एंट्री दोनों में सेम है। देखो अगर आपको समझ में आ रहा है तो फर्स्ट एंड थर्ड एंट्री तो सेम है दोनों मेथड्स में। पहले जो मेथड किया था उसमें भी यही थी, परचेज करने की और डेप्रिसिएशन को ट्रांसफर करने की, बट सेकंड एंट्री जो है वो डेप्रिसिएशन चार्ज करने की वो चेंज हो गई है। उसमें था डेप्रिसिएशन अकाउंट डेबिट टू असेट अकाउंट, और इसमें है डेप्रिसिएशन अकाउंट डेबिट टू प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट। ठीक है, अब हम आते हैं नेक्स्ट स्टेप पर, वो है इसी का सेकंड पार्ट, इसी मेथड का, एट द टाइम ऑफ सेल ऑफ द असेट। ओके, एट द टाइम ऑफ सेल ऑब्लिक डिस्पोजल ऑफ असेट, disposal of asset. So here we have two conditions, or we may have two conditions. Number one, asset disposal account is to be prepared. Asset disposal account is to be prepared. Condition number two, asset disposal account is not to be prepared. Not to be prepared. These are two conditions. हालांकि आपका कुछ दिया नहीं है क्वेश्चन में, तो हम कोई भी फॉलो कर सकते हैं, हमारी चॉइस है। लेकिन अगर क्वेश्चन में क्लियर दिया तो फिर ऐसा करना पड़ेगा ना। So we should be clear about both the conditions. पहला condition है asset disposal account is to be prepared, और दूसरी condition है asset disposal account is not to be prepared. समझ में आ रहा है आप लोग को? Yes sir. सही राम? Yes sir. So if we need to prepare asset disposal account, then what are the entries at the time of sale of asset? ये clear करो, कब करेंगे ये वाली एंट्रीज? जब हम मशीन बेचेंगे या डिस्पोज ऑफ करेंगे, हटाएंगे उसको, तो सबसे पहला काम क्या करेंगे? नंबर वन, फॉर ट्रांसफरिंग द वैल्यू ऑफ असेट, इसमें तो कॉस्ट ही रहेगा क्योंकि कम होगा ही नहीं, दैट इज कॉस्ट ऑफ असेट, कॉस्ट ऑफ असेट फ्रॉम asset account to asset disposal account. जो asset बेचेंगे उसकी जो value होगी, उसकी जो cost है, वो अभी तक asset account में रखी है हमने, उसको हम asset account से लेके कहाँ transfer करेंगे? asset disposal account में transfer करेंगे. entry लिखिए asset disposal account debit. असेट का नाम है मशीन डिस्पोजल अकाउंट या फर्नीचर डिस्पोजल अकाउंट, जो भी होगा। तो असेट डिस्पोजल अकाउंट डेबिट टू असेट अकाउंट,
जैसे मशीन का हम नॉर्मली बना रहे हैं तो हमने किया मशीन डिस्पोजल अकाउंट डेबिट टू मशीन अकाउंट, ओके विद कॉस्ट ऑफ असेट सोल्ड, जो मशीन बेची है उसकी जो वैल्यू है उसकी जो कॉस्ट है उसको हम असेट अकाउंट से हटा के ट्रांसफर कर देंगे असेट डिस्पोजल अकाउंट में। तो पहली एंट्री तुम्हारी हो गई एट द टाइम ऑफ सेल्स वाली, है ना। अब दूसरा क्या करेंगे, नंबर टू, फॉर ट्रांसफरिंग द एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन ऑन असेट सोल्ड, फॉर ट्रांसफरिंग द एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन ऑन असेट सोल्ड फ्रॉम एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट टू असेट डिस्पोजल अकाउंट, टू असेट डिस्पोजल अकाउंट, फॉर ट्रांसफरिंग द एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन ऑन असेट सोल्ड फ्रॉम, क्या है, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट टू असेट डिस्पोजल अकाउंट। पहले समझो, अभी तक हमने जो डेप्रिसिएशन लगाया होगा असेट पे वो पूरा का पूरा कौन से अकाउंट में रिकॉर्ड किया है, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट में। इसको एक्यूमुलेटेड क्या बोलते हैं, क्योंकि हर साल वो ऐड होता जाता है, पिछले साल का इतना फिर इस साल का इतना, सो दैट इज टोटल डेप्रिसिएशन दैट हैज बीन चार्ज ऑन द स्पेसिफिक असेट। तो अभी तक जितना डेप्रिसिएशन लगा इस मशीन के ऊपर वो कौन से अकाउंट में है, वो है एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट में। तो इस मशीन का जो भी डेप्रिसिएशन लगा अभी तक का उसको हम निकाल के उसको भी खाले जाएंगे असेट डिस्पोजल अकाउंट में। तो उसकी एंट्री होगी एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन और प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट डेबिट टू असेट डिस्पोजल अकाउंट। इन दो एंट्री से क्या होगा, जो मशीन बेची है उसकी कितने की थी वो कॉस्ट प्राइस और उस पर जो डेप्रिसिएशन लगा वो दोनों मशीन डिस्पोजल अकाउंट में ट्रांसफर हो गए, है ना। उसकी कॉस्ट आ गई डेबिट साइड में और उसका डेप्रिसिएशन आ गया क्रेडिट साइड में, जैसा भी हम लोग अभी कर रहे हैं। ठीक है, समझ में आ रहा है आपको। जैसे मैं इधर बना के दिखाता हूँ आपको उसको, जैसे मैंने ये असेट डिस्पोजल या मशीन डिस्पोजल अकाउंट बनाया, मशीन डिस्पोजल अकाउंट बना लिया, तो क्या करूंगा मैं, ये सपोज करो डेबिट साइड है क्रेडिट साइड है, हमने ये मशीन है उसकी 2015 में खरीदी थी 1,00,000 की, है ना, और उस पर सपोज करो 10% पर एनम डेप्रिसिएशन लगाया स्ट्रेट लाइन मेथड से, और उसको 1 अप्रैल 2015 को खरीदी थी और इसको 31 मार्च 2018 को बेच दिया। ठीक है, तो देखो क्या करेंगे, इधर तो लाएंगे टू मशीन अकाउंट, ये कौन सा अकाउंट बना रहे हैं, मशीन डिस्पोजल बना रहे हैं ना, टू मशीन अकाउंट, इसकी कॉस्ट 1,00,000 पूरी इधर आ जाएगी। एंट्री देख लो आप, समझ में आएगा आपको, क्या एंट्री लिखी आपने, मशीन डिस्पोजल अकाउंट डेबिट टू मशीन अकाउंट, यही की है ना एंट्री, सही राम, जिसमें आ गई मशीन अकाउंट। अब दूसरी एंट्री, इसका जो डेप्रिसिएशन लगाया वो कौन से अकाउंट में होगा, एक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट में। तो कितना डेप्रिसिएशन लगाया होगा, 3 साल इस पे अभी तक, क्योंकि 15 से खरीदी थी, 15 से 16 17, तो 3 इयर्स का डेप्रिसिएशन 10,000 रुपए के हिसाब से कितना हो जाएगा, 30,000। तो वहां से हम इसको डेप्रिसिएशन को ले आएंगे। इसकी एंट्री पढ़ के देखो आप, तो एंट्री समझ में आएगी आपको, ये है ना एक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट डेबिट टू असेट डिस्पोजल अकाउंट। इतना क्लियर हो गया सर, ये समझ में नहीं आया। ये एंट्री अभी एक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट बनाएंगे, उसमें ये अमाउंट क्रेडिट साइड में होता है, ये लायबिलिटी अकाउंट है, प्रोविजन है ना, प्रोविजन साइड लायबिलिटी होते हैं, इसमें इसका जो डेप्रिसिएशन वो क्रेडिट होगा, जब उसका डेप्रिसिएशन वापस लाएंगे तो उसको डेबिट करेंगे उस अकाउंट को और असेट डिस्पोजल अकाउंट को क्रेडिट करेंगे। यानी इस मशीन पे अभी तक कितना डेप्रिसिएशन लगाया वो हम लेके आ गए, तो आपको समझ में आएगा ना कि 1,00,000 की मशीन थी और उस पर डेप्रिसिएशन लग गया था 30,000, तो अभी बची कितने की आप यहाँ निकाल सकते हैं उसको, 1,00,000 - 30,000 = 70,000। ठीक है,
ओके आप थर्ड एंट्री करेंगे फॉर सेल ऑफ असेट। फॉर सेल ऑफ असेट की एंट्री वही हुई जो हमने उस में क्या किया था, कैश ऑब्लिक बैंक ऑब्लिक डेबिटर अकाउंट डेबिट टू असेट अकाउंट, कैश ऑब्लिक बैंक ऑब्लिक डेबिटर अकाउंट डेबिट टू असेट अकाउंट। ठीक है, तो क्या हो गया, इधर आ जाएगा जितने बेचेंगे उतने की, आपने अभी भी लिखा था ना बाय कैश अकाउंट, इसके हिसाब से सपोज करो इसको हमने 50,000 में बेच दिया। ठीक, तो देख लो 1,00,000 की मशीन थी, 30,000 का डेप्रिसिएशन लगा, 50,000 तो क्या हुआ, लॉस हुआ कि प्रॉफिट हुआ, लॉस लॉस हुआ, तो एंट्री लॉस की करेंगे। चौथी एंट्री क्या होती है, फॉर प्रॉफिट और लॉस, प्रॉफिट लॉस ऑन सेल क्या एंट्री करेंगे, अगर लॉस होगा तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट डेबिट टू असेट डिस्पोजल। लॉस होगा तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट डेबिट टू असेट डिस्पोजल अकाउंट, और अगर प्रॉफिट हुआ तो अपोजिट एंट्री हो जाएगी, असेट डिस्पोजल अकाउंट डेबिट टू प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। तो यहां जाएगा बाय प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, 20,000 का लॉस हो गया तो असेट डिस्पोजल अकाउंट बंद हो जाएगा, अपने अभी 1,00,000 बराबर हो गया, जो मशीन बेची थी उसका हिसाब किताब क्लियर हो गया, खत्म हो गया। तो उसी ईयर में बनाते हैं असेट डिस्पोजल अकाउंट जिस समय कोई मशीन बेचते हैं, नॉर्मल अकाउंट नहीं है, इट्स नॉट ए रेगुलर अकाउंट, इट इज प्रिपेयर्ड ओनली टू फाइंड आउट द प्रॉफिट और लॉस ऑन सेल ऑफ असेट। तो उस समय ये बनाएंगे जब असेट सेल करेंगे तब। ठीक है, तो ये हमारा पहला कंडीशन हमने पढ़ ली, कौन सी, इफ वी नीड टू प्रिपेयर असेट डिस्पोजल अकाउंट। अब टाइम हो गया अभी इस क्लास का, अगली क्लास में मिलते हैं हम आफ्टर 10-15 मिनट्स, सो फॉर दैट टाइम आई एम स्टॉपिंग द प्रेजेंटेशन, देन वी विल कम इन द नेक्स्ट क्लास। आज का मैंने दोनों क्लास में अकाउंट ही डाला, तो आज ही मेथड हमारा कंप्लीट हो जाएगा। ठीक, इसलिए अकाउंट लिखा था कि दोनों में हम अकाउंट पढ़ेंगे, तो गेट में आना है। ओके, सो साई राम नाउ यू कैन लीव फॉर दिस टाइम, साई राम सर, 10-15 मिनट्स वी विल अगेन मीट, साई राम।